पर सुनो, कोई तुम्हें चाहे कुछ भी कहे, तुम अपनी सुनना। कभी लगे कि दुनिया के लगाए सारे इल्जाम और पाबंदियां सही हैं, फिर भी तुम अपने सपनों को चुनना। तुम अबला नहीं, रानी नहीं, अप्सरा हो। अपने खुद के असूल बनाओ। दुनिया वाले तो तुम पर हमेशा उंगली उठाएंगे ही, हर मोड़ पर 100 सवाल साथ लेकर आएंगे ही, पर तुम